ग्रेट डैन वर्सेस पाकिस्तानी बुली। पूरी वीडियो देखने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें। ग्रेट डैन का ओरिजिन जर्मनी से है, पाकिस्तानी बुली का ओरिजिन इंडिया से है। ग्रेट डैन की स्पीड 40 से 48 किलोमीटर पर आवर होती है। पाकिस्तानी बुली की स्पीड 20 से 35 किलोमीटर पर आवर होती है। ग्रेट डैन का वेट 50 से 82 kg तक होता है। पाकिस्तानी बुली का वेट 60 से 90 kg तक होता है। ग्रेट डैन की हाइट 71 से 90 सेंटीमीटर तक होती है। पाकिस्तानी बुली की हाइट 75 से 86 सेंटीमीटर तक होती है। ग्रेट डैन का लाइफ स्पैन 8 से 10 साल तक का होता है। पाकिस्तानी बुली का लाइफ स्पैन 6 से 12 साल तक का होता है। ग्रेट डैन का बाइट फोर्स 38 psi है। पाकिस्तानी बुली का बाइट फोर्स 38 psi है। ग्रेट डैन के कलर्स ब्लैक, ब्रिंडल, फॉन, मेंटल। पाकिस्तानी बुली के कलर्स ब्लैक, रेड, ब्रिंडल, व्हाइट, फॉन। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं।